अस्सलामुअलैकुम, प्याम शिफा में आपको खुश आमदीद। मैं हकीम अबू बकर सदीक। वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। आज मैं जिस बीमारी के बारे में बात करने जा रहा हूं वो है खांसी। इसकी वजूहात, इलामात, परहेज, ग़िज़ा और इलाज के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल प्याम शिफा को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जिस वक्त फिफड़े किसी मूजी मर्ज के रफा करने के लिए हरकत करते हैं तो इस हरकत को इस्तिलाह तबा में सआले खांसी कहते हैं। चलते हैं वजूहात की तरफ। खांसी का सबब अक्सर रतूबात बलगमी होता है जो फिफड़ों में जमा हो जाती है और फिफड़ों को इनके रफा करने की ज़रूरत होती है। नंबर 2, खुश्की और गर्मी की वजह से भी खांसी हो सकती है। नंबर 3, गर्म मिजाज और नौजवानों को अक्सर मौसम गर्मा में खांसी हो जाती है। नंबर 3, सर्द मिजाज लोगों में बच्चों और बूढ़ों को मौसम सरमा में भी खांसी हो जाती है। अब बात करेंगे इलामात की। छाती में सीने की हड्डी के नीचे खराश मालूम होती है। नंबर 2, सांस तंगी से आता है, बार बार खांसी उठती है। नंबर 3, कभी सफ़ेद जर्दी माइल बलगम बाशवारी खारिज होती है। नंबर 4, बदपरहेजी के सबब इस किस्म की खांसी मुस्तहकम और मुदामी हो जाती है और सर्दी के मौसम में ज़्यादा होती है। नंबर 5, अगर गर्मी और खुश्की की वजह से खांसी हो तो बलगम खारिज नहीं होती, सीना पर खराश मालूम होती है। अब बात करेंगे हम परहेज की। नंबर 1, सर्दी की वजह से हो तो सर और सीना को सर्द हवा से बचाएं। नंबर 2, ठंडे पानी के पीने से परहेज करें। बादी और शकील और बलगम पैदा करने वाली सर्द तार चीज़ों से परहेज करें। नंबर 4, अगर गर्मी और खुश्की की वजह से हो तो गर्म मसाला, आलू, अरवी, मछली, लहसुन, प्याज और गुड़ तेल वगैरह ना खाएं। अब हम बात करेंगे डाइट की। बकरे का गोश्त, चपाती, मूंग और अरहर की दाल, तरकारियाँ, चुकंदर, बाथू, पालक वगैरह वगैरह दें। अब हम बात करेंगे ट्रीटमेंट की। मैं मुख्तसर से 3 नुस्खे बयान करूंगा जिसमें एक माजून होगी, एक शरबत होगा और एक गोलियां। तीनों ही नहायत लाजवाब और मुफीद तरीन, मुजर्रब तरीन ये तीनों नुस्खे हैं। मगा 10 ग्राम, काकड़ा सिंगी 10 ग्राम, कहफल 10 ग्राम। तीनों चीज़ों का सफूफ तैयार करें। 3 गुना यानी 6 गुना शहद मिलाकर माजून बनाएं। सुबह, दोपहर, शाम शहादत की उंगली के साथ यह माजून आपने इस्तेमाल करनी है। 15 मिनट बाद पानी पी सकते हैं, इंशाल्लाह आपको आराम आएगा। अब बात करते हैं शरबत की। 1 किलो बर्ग बांसा, 4 किलो पानी रात को भिगो दें। सुबह इतना उबालें कि पानी आधा किलो रह जाए। पुन छानकर 3 पाव चीनी डालकर इसका शरबत तैयार करें। जब शरबत ठंडा हो जाए इसमें 1 तोला मगा बारीक सफूफ करके डाल के मिक्स करके शरबत को बोतल में डाल के रखें। सुबह, दोपहर, शाम चाय वाला 1-1 चम्मच आप पिलाएं। इंशाल्लाह हर तरह की बलगम खांसी खत्म हो जाएगी। अब मैं बात करूंगा तीसरे नुस्खे की जो गोलियां बनाते हैं। इंशाल्लाह बेहद मुफीद हैं ये तीनों नुस्खे। दुनिया पूरी में जो बंदा भी ये नुस्खा इस्तेमाल करेगा हर हाल में अल्लाह पाक उसको शफा अता करेगा। अब बात करते हैं गौज़बान, मलट्ठी, काकड़ा सिंगी, शकत अवियाल, लसूड़ियाँ, मगा, रेशा खत्मी, असगंध नगौरी, मनक्का साफ। इतना डालें जितनी ज़रूरत है जिससे गोलियां बन जाए। कूट कर चने बराबर गोलियां बनाएं। सुबह, दोपहर, शाम या सुबह शाम नीम गर्म पानी से इस्तेमाल करने से इंशाल्लाह बेहद फाका होगा। हमारे दवाखाना में भी खांसी की दवा दी जाती है। मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दिया है, ज़रूर विजिट करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।